हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज नीरज पॉल फ्रॉम एलपीएम पब्लिक स्कूल गोला बाजार गोरखपुर। वंस अगेन आई वेलकम यू टू ऑनलाइन क्लासेस। स्टूडेंट्स, स्टरडे आई हैव एक्सप्लेन्ड सम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस रिलेटेड टू अपकमिंग एग्जामिनेशंस दैट कैन बी कम इन योर अपकमिंग एग्जामिनेशन। And today I am going to explain some more important questions that can be come in your upcoming examination. So you have to look at the board very carefully. Today I am going to explain, tick the correct answer. It is very, very important. So you have to concentrate your mind here. Students, as you all know, schools are closed due to DM order, but we have to learn daily. We don't have to break our study. If you are at home, then your destiny is to learn. You don't have any extra work, you have to learn only. So in the series of revision, today I am going to revise chapter 1. Some important questions that I have already mentioned on the board. One by one, I will tell you what is the answer and related topics I will also explain. So students, this questions is from chapter 1. So first of all, we need to know what is the chapter 1. Chapter 1 is computer languages. Okay? First of all, we need to know what is a program. Students, a computer needs specific instruction to perform a task or functions. अगर हम कंप्यूटर्स को कोई एक्टिविटी करने के लिए कुछ कहते हैं तो सबसे पहले उसको इंस्ट्रक्शन देने की जरूरत होती है. A computer need specific instruction to perform a task or any functions. These set of instruction are called program. ये जो instruction का set होता है ये program कहलाता है. The set of instruction is called program or software. Okay? And the process of developing a set of instruction to enable a computer to do a particular task are called programming. Clear? Students, each programming language has its own set of rules. Programming language can be broadly classified into 5 categories. Programming language is classified into 5 categories. There are 5 computer languages. First is first generation language. Second is second generation language. Third is third generation language. Fourth is fourth generation language. And fifth is fifth generation language. Clear? There are 5 generation of computer. How many generation of computer? 5 generation of computer. And there are 5 computer languages. 5 generations हैं computers के. First generation computer, second generation computer, third generation computer, fourth generation computer and fifth generation computer. Similarly, जो computer languages हैं वो भी 5 हैं. कितने हैं? 5. First generation language, second generation language, third generation language, fourth generation language and fifth generation language. Clear? First generation language जो था, फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लिखते हैं फर्स्ट जीएल. क्या राइट करते हैं? फर्स्ट जीएल. सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज को हम शॉर्ट फॉर्म में राइट करते हैं सेकेंड जीएल. थर्ड जनरेशन लैंग्वेज को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में राइट करते हैं थर्ड जीएल. एंड फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में राइट करते हैं फोर्थ जीएल. एंड फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में राइट करते हैं 5GL. Clear? Students, first generation language
is also known as machine language. As you all know students, computer understand only binary digits or machine language. And machine language is also known as low level language. It means you can say first generation language is known as machine language and machine language is known as low level language. Clear? मतलब ये जो first generation है, first generation language, इसी को हम लोग machine language भी कहते हैं और इसी को low level language भी कहते हैं. Clear everyone? Now come to the next, that is second generation language. One more thing students, low level language, that short form is LLL. LLL. Look here. LLL. Triple L अगर आपको कहीं दिखे, it means L is stand for low. Second L is stand for label. Label. And third L is stand for language. It means its full form is low level language. आपके एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ लो लेवल लैंग्वेज. ठीक है, सॉरी, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ ट्रिपल एल. ठीक है, अगर इस तरह से देख लिया जाए ट्रिपल एल और आपसे पूछा जाए व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एल एल एल, सो यू हैव टू राइट लो लेवल लैंग्वेज. ठीक है, क्वेश्चंस देखिए ऐसे ही बनते हैं. जो भी टीचर्स जब क्वेश्चन पेपर बनाते हैं तो वो क्वेश्चंस को पिक्ड करते हैं. ठीक है, और वही क्वेश्चन आपको उठा करके दिया जाता है. देखिए यहाँ पे जो है, अब ये क्वेश्चन एक बन गया, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एलएलएल. ठीक है, लो लेवल लैंग्वेज, सिंपल है. ठीक है, अभी आगे और भी बहुत सारे जो है हम लोगों को शॉर्ट फॉर्म्स मिलेंगे, उसको मैं एक्सप्लेन करूँगा व्हाट विल बी फुल फॉर्म ऑफ दैट शॉर्ट फॉर्म. ओके, ये भी देखिए आपका शॉर्ट फॉर्म है, फर्स्ट जीएल अगर आपको कहीं दिख जाए, सेकंड जीएल दिख जाए, थर्ड जीएल दिख जाए, फोर्थ जीएल दिख जाए, फिफ्थ जीएल दिख जाए, और आपसे पूछ दिया जाए कि व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ 5GL, क्वेश्चन में आपसे पूछ दिया जाए व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ 5GL, तो आप क्या देंगे, फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज. योर आंसर विल बी फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज. क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाए थर्ड जीएल का फुल फॉर्म बताइए, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ थर्ड जीएल, तो आंसर आपको देना है थर्ड जनरेशन लैंग्वेज. क्लियर स्टूडेंट्स, नाउ कम टू द सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज. स्टूडेंट्स सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज असेंबली लैंग्वेज. सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज जो है असेंबली लैंग्वेज के नाम से भी जाना जाता है. इसी तरह थर्ड जनरेशन लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज हाई लेवल लैंग्वेज. हाई लेवल लैंग्वेज दैट शॉर्ट फॉर्म इज HLL. दैट शॉर्ट फॉर्म इज HLL. Look here, HLL. HLL. H is stand for high. L is stand for label. And third L is stand for language. Okay? ये भी आपका एक full form है. HLL. HLL is stand for high label लैंग्वेज. दो फुल फॉर्म आपका तैयार हो गया, एक आपका LLL लो लेवल लैंग्वेज और एक आपका HLL हाई लेवल लैंग्वेज. ठीक है, अब जो आपका फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज होता है, फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज इज आल्सो नोन एज आर्टिफिशियल लैंग्वेज. दैट शॉर्ट फॉर्म इज AI. अभी जो एग्जाम हुए थे उसमें मैंने क्वेश्चन दिया था What is the full form of AI? उसमें बहुत सारे बच्चों ने गलत आंसर दिया था. AI is stand for
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI इज स्टैंड फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। क्लियर? सो स्टूडेंट्स यू हैव टू लर्न दिस फुल फॉर्म्स दैट कैन बी कम इन योर अपकमिंग एग्जामिनेशंस। क्लियर? नाउ कम टू द क्वेश्चन। क्वेश्चन इज आस्किंग हाउ मेनी जनरेशन कैन कंप्यूटर लैंग्वेज बी क्लासिफाइड इन टू। क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो कंप्यूटर जनरेशन की जो लैंग्वेज है, ठीक है, उनको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया या फिर कितने पार्ट्स हैं। ठीक है, तब तो आंसर आपको पता हो गया होगा, टू। ऑप्शन नंबर ए है टू, ये हमारा आंसर है नहीं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है फोर, ये भी आंसर नहीं है। ऑप्शन नंबर सी में है फाइव, ये हमारा राइट आंसर है। देयर आर फाइव जनरेशन लैंग्वेज। ठीक है, कंप्यूटर लैंग्वेज जो है वो फाइव जनरेशन में है। ठीक है, तो हमारा जो ऑप्शन नंबर सी है ये बिल्कुल सही है। ठीक है, नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर सेकेंड। एक सेकेंड, लेट मी रीड दिस। क्वेश्चन नंबर सेकेंड इज दिस जनरेशन ऑफ लैंग्वेज यूजेस मैनेमोनिक कोड। ओके स्टूडेंट्स, सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज दैट इज ऑल्सो नोन एज लो लेवल लैंग्वेज। सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज लो लेवल लैंग्वेज आर यू कैन ऑल्सो से दिस असेंबली लैंग्वेज। स्टूडेंट्स, असेंबली लैंग्वेज इज ऑल्सो रिगार्डेड एज लो लेवल लैंग्वेज। इन एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामिंग आर रिटेन यूजिंग मैनेमोनिक कोड इंस्टीड ऑफ जीरो एंड वन। इसमें जो है जीरो एंड वन की जगह पे मैनेमोनिक कोड राइट किया जाता है। जैसे अगर मान लीजिए एडिशन है, ठीक है ना, जैसे मान लीजिए अगर एडिशन है, एडिशन का मैनेमोनिक कोड जो हो जाएगा वो हो जाएगा ADD। इसी तरह से सबट्रैक्शन है, सबट्रैक्शन का आपका जो है मैनेमोनिक कोड हो जाएगा SUB। ठीक है, उसमें से शॉर्ट फॉर्म में जो है दो तीन लेटर जो होता है वो मैनेमोनिक कोड होता है। डिवीजन में आपका जो है DIB मैनेमोनिक कोड हो जाएगा। इसी तरह सबट्रैक्शन में SUB, मल्टीप्लीकेशन में आपका हो जाएगा MUL। ठीक है, जो फर्स्ट के थ्री लेटर्स होते हैं वही मैनेमोनिक कोड होते हैं। जैसे एडिशन में देखें, यहाँ पे एडिशन में फर्स्ट के ये थ्री लेटर ADD, ये आपका मैनेमोनिक कोड है। सबट्रैक्शन में SUB, ये फर्स्ट थ्री लेटर मैनेमोनिक कोड है। इसी तरह मल्टीप्लीकेशन में MUL, ठीक है, ये थ्री जो लेटर्स होते हैं फर्स्ट के, ये मैनेमोनिक कोड होते हैं। तो जो सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज है, ठीक है, सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज में मैनेमोनिक कोड का यूज किया जाता है। ठीक है, सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज में मैनेमोनिक कोड का यूज किया जाता था। और मैनेमोनिक कोड मैंने आपको बताया कि जो भी वर्ड होता है उसका फर्स्ट थ्री लेटर मैनेमोनिक कोड होता है। ठीक है, तो सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज में मैनेमोनिक कोड का यूज किया जाता था। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। देखिए अब क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। अब मान लीजिए मैंने क्वेश्चन दे दिया कि सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज --. अब आप वहां क्या फील करेंगे, थिंक एंड गिव मी आंसर इन कमेंट। ओके, सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज असेंबली लैंग्वेज। सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज इज ऑल्सो नोन एज असेंबली लैंग्वेज। ओके, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्वेश्चन नंबर थर्ड इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एग्जाम्पल ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज। ओके, हाई लेवल लैंग्वेज फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज है। हाई लेवल लैंग्वेज जो है आपका वो फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज है।
ऑप्शंस आर मशीन, कोबोल एंड जावा। ऑप्शंस दिए हुए हैं मशीन, कोबोल एंड जावा। स्टूडेंट्स अभी मैंने आपको बताया जो मशीन लैंग्वेज है ये फर्स्ट जनरेशन का लैंग्वेज है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है हाई लेवल लैंग्वेज का इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है सही है। सॉरी क्वेश्चन इज आस्किंग विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एग्जांपल ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज। ये जो थ्री ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं मशीन, कोबोल एंड जावा, इनमें से ये बताना है कि इनमें से कौन सा हाई लेवल लैंग्वेज का एग्जांपल नहीं है। सो स्टूडेंट्स अभी मैंने आपको पहले बताया था कि जो फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज है उसे मशीन लैंग्वेज, फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज में मशीन लैंग्वेज आता है। तो ये जो मशीन लैंग्वेज दिया हुआ है ये हाई लेवल लैंग्वेज का पार्ट नहीं है, इसलिए हमारा यही आंसर जो है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन मशीन लैंग्वेज ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। क्लियर एवरीवन? नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर इज विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट ट्रांसलेट द एंटायर प्रोग्राम एट वंस। लेट मी हियर दिस। Okay, look at the question. Okay, students. Question number third, which of the following does not translate the entire program at once? Options are assembler, compiler and interpreter. असेंबलर के बारे में सबसे पहले हम लोग जानेंगे व्हाट इज असेंबलर। स्टूडेंट एन असेंबलर ट्रांसलेट द असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम इनटू मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम। असेंबलर ट्रांसलेट द असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम इनटू मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम व्हिच कैन बी अंडरस्टैंड बाय द प्रोसेसिंग। सपोज दैट असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम आप इनपुट करते हैं तो असेंबलर उसे असेंबल करता है और आउटपुट देता है हमें मशीन लैंग्वेज। कंपाइलर, कंपाइलर इज अ लैंग्वेज ट्रांसलेटर, कंपाइलर इज अ लैंग्वेज ट्रांसलेटर प्रोग्राम विच कन्वर्ट अ हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम इनटू मशीन लैंग्वेज। कंपाइलर क्या करता है हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। आपको ये पता होना चाहिए कि कंप्यूटर सिर्फ मशीन लैंग्वेज ही समझता है, भले ही आज के समय में कंप्यूटर डेवलप्ड होते चले गए हैं, ठीक है, बट जो लैंग्वेज है वो मशीन लैंग्वेज ही कंप्यूटर समझता है। तो जो फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो भी जो है ट्रांसलेटर के थ्रू जो है मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। इसी तरह से जो फोर्थ जनरेशन का लैंग्वेज है कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज ये भी मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। सो आंसर, सो असेंबलर लैंग्वेज यानी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इज द रॉन्ग, बी इज आल्सो रॉन्ग, इंटरप्रेटर इज द राइट आंसर अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट ट्रांसलेट द एंटायर प्रोग्राम एट वंस। ये असेंबलर एंड कंपाइलर तो ये कई बार में जो है कन्वर्ट कर देते हैं, बट ये जो इंटरप्रेटर है ये स्टेटमेंट वाइज जो है ट्रांसलेट करता है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी इंटरप्रेटर इज द राइट आंसर। ओके स्टूडेंट्स, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आई विल एक्सप्लेन इन माय नेक्स्ट वीडियो लेक्चर। आज के लिए बस इतना ही। टिल देन स्टूडेंट्स गुड बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियोज। बाय बाय एवरीवन।